गुड मॉर्निंग दोस्तों। आज बना रही हूँ सीजन की पहली भिंडी। किस किस को भिंडी की सब्ज़ी पसंद है कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा। मैं बस नॉर्मल तरीके से भिंडी की सब्ज़ी बना रही हूँ। उसमें तेल जीरा प्याज नमक और हल्की सी हल्दी कलर के डालूंगी, बस उसके अलावा कुछ भी नहीं, कोई मसाले नहीं, क्योंकि भिंडी की सब्ज़ी ऐसे ही सिंपल ही अच्छी लगती है। और भिंडी की सब्ज़ी के साथ टेस्टी टेस्टी गर्मा गर्म पराठे भी बना रही हूँ। हल्की भुजिया भिंडी के साथ पराठे किस किस को पसंद है कमेंट कर कर जरूर बताइए। एंड मेरी वीडियो कहाँ तक पहुँच रही है और कौन कौन देख रहा है, तो प्लीज़ सब्सक्राइब करोगे तभी तो आगे की वीडियो आएगी आप लोगों के लिए। पराठे बहुत ही टेस्टी बने थे, गर्मा गर्म। किस किस को खाना है वो कमेंट करके ज़रूर बताइए। एंड उसके साथ साथ चाय भी बना रही, क्योंकि भिंडी की चाय के बिना तो सुबह का पूरा ही अधूरा है। और मैं खा रही हूँ चाय के साथ बिस्किट।